तो फ्रेंड आज अपन देखने वाले थे अपनी इस ट्रेन तो कैसे ऑटो पाएंगे जिससे थी फ्रेंड अपन देख रहे थे अपनी हॉरर ट्रेन है जो कि इंजन बाइट वाली है। एंड सबसे पहले अपन अपनी बुला लेंगे रोल्स रॉयस टाटो यहाँ पे उतार लेंगे। एंड फ्रेंड अब दूसरे नंबर पे आई थी लैम्बोर्गिनी था। तो भाई साहब ये लैम्बोर्गिनी आ रही है। एंड भाई साहब अब हम फिर से एक बार फिर से लैम्बोर्गिनी टाटो उठाएंगे क्योंकि इसकी मजबूती चेक करनी थी। ये सर तो उठाना पड़ेगा ना मेरी जान। एंड फ्रेंड अब अपन बुलाने वाले हैं ये सी टाटो जिसका नाम मेरे को नहीं पता, बस नंबर बस पता है ATV। एंड फ्रेंड अब अपन बुलाने वाले हैं हम सबकी प्यारी महिंद्रा थार। अरे फ्रेंड अरे इस ट्रेन तो रोड रहती है अपनी महिंद्रा थार और ये पूरी गाड़ी में आते तो आप वीडियो तो लाइक कर देना। अगर नहीं रोड पाती है तो आप चैनल तो सब्सक्राइब नहीं करना फ्रेंड। मैं आप तो नहीं बोलूँगा फ्रेंड कि आप चैनल तो सब्सक्राइब करो। एंड फ्रेंड अब अपन तो करना पड़ेगा ट्रेन तो स्टार्ट। तो भाई साहब अपन जाएंगे किधर साइड कि जिससे कि आप पूरा व्यू दिख पाए। एंड फ्रेंड मैं इधर साइड से जा ही नहीं पाऊँ तो फ्रेंड मैं अपनी जान दोस्ती पे नहीं समझा मैं यहाँ नहीं उठूँगा। मैं सुबह पीछे आते ट्रेन तो स्टार्ट जाऊँगा फ्रेंड। एंड फ्रेंड यहाँ पे अपनी ट्रेन तो स्टार्ट हो रही। ओ भाई साहब यहाँ पे तो लॉस रॉयस वो पूरी तरह ट्रेन से नीचे आ रही। एंड जो फ्रेंड लैम्बोर्गिनी वो भी पूरी तरह पीट रही। ओ भाई साहब यहाँ पे तो अब ट्रेन तो पूरी तरह चल पड़ी है। यहाँ पे आंसू बहा नहीं पाएगा मैं तो। ओ भाई साहब यहाँ पे देख सकते हो कि यहाँ पर और सारी चीज़ें दूर रही है। एंड फ्रेंड यहाँ पे तो लैम्बोर्गिनी से वो बीच में से ही आयत हो रही है एक लैम्बोर्गिनी तो ये तो लैम्बोर्गिनी सही सलामत है। एंड फ्रेंड ओ भाई साहब एंड फ्रेंड वो वहाँ पे जैसे महिंद्रा थार फूटते वो है। एंड ATV भी सही सलामत है।